सरयू तट पर उस समय कोहराम मच गया जब शोरगुल के बीच सुनाई पड़ी 2 युवक नदी में डूब गए हैं। सूचना तंत्र के आधार पर प्रशासनिक अमला और दोनों लोगों को कुछ सकुशल बाहर निकाला गया। मौके पर पहुंची स्वास्थ्य टीम ने मोर्चा संभालते हुए इन पर सफल इलाज किया। हालांकि लोगों ने उस समय राहत की सांस ली जब लोगों को पता चला कि बाढ़ जैसी आपदा से निपटने के लिए प्रशासन का मिल ड्रिल है, जिससे बाढ़ जैसी किसी दैवीय आपदा से निपटना नहीं जा सकता और लोगों की जान बचाई जा सके। वहीं मौके पर पहुंचे स्थानीय लोगों को आला अधिकारियों ने बाढ़ जैसी आपदा से निपटने के लिए प्रशिक्षित भी किया। पता चले कि रुदौली तहसील के महूंगा के पुरवा के पास मॉक ड्रिल के दौरान स्थानीय लोगों को प्रशिक्षित किया गया है। वहीं बाढ़ प्रभावित गाँव में अल्टरनेट व्यवस्था भी की गई है। बाढ़ के दौरान ग्रामीणों को सुरक्षित रहने की ये जगह और खाने की सारी सुविधाएं मुहैया कराई गई हैं। ब्यूरो रिपोर्ट फास्ट। मॉक ड्रिल का कार्य यहाँ पे किया गया है। मॉक ड्रिल का मतलब ये होता है कि अगर बाढ़ आती है, कटाव होता है या कहीं कोई जनहानि की संभावना बनती है तो उस कंडीशन में किस प्रकार से जो हमारे विभिन्न विभाग हैं राहत और बचाव कार्य के, वो एक साथ आकर के कोऑर्डिनेटेड एक्शन करके और जनहानि को बचा सकें या कोई पशु हानि होने की संभावना है तो उसको बचा सकें।